3 ऐसे खतरनाक सुपर बाइक बताऊंगा जिन्हें तुम तो क्या अंबानी भी नहीं खरीद सकते, और आखिरी वाला देखकर तुम्हारा रिएक्शन कुछ ऐसा होगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर तुम बॉय हो तो वीडियो को लाइक करो, और अगर तुम गर्ल हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर तुमने कुछ नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा। तुम कुछ और हो तो जल्दी करो। नंबर 1 पे आते हैं ये वाला बाइक। ये है कस्टम मेड बाइक, जो कि पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही मॉडल है और इसे कोई भी नहीं खरीद सकता क्योंकि अंकल इसे सेल नहीं करेंगे। नंबर 2 पे आते हैं ये एक फ्यूचरिस्टिक बाइक। ये दिखने में किसी अजूबे से कम नहीं लगता और ऐसा लगता है जैसे फ्यूचर में 2050 में आ गए हैं। नंबर 3 और आखिरी में आते हैं ये बैटमैन का बाइक, जो कि एक सिंगल पीस है पूरे दुनिया में, और ये सिर्फ बैटमैन के पास है, और बैटमैन के बिना ये बाइक स्टार्ट भी नहीं होती।